ने समर्थन किया है। आज कांग्रेस अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी जी ने प्रधानमंत्री जी को एक पत्र लिखा है, जिसकी प्रतिलिपि अभी बहुत जल्दी हम आपको देंगे, और उन्होंने 5 बड़े रचनात्मक सुझाव प्रधानमंत्री जी को दिए हैं। मैं ये एक पेज का पत्र है लगभग, मैं उसका अंग्रेजी और हिंदी रूपांतरण आदरणीय अशोक गहलोत जी और पत्रकार साथियों की अनुमति से एक बार आपके समक्ष रखूंगा। उसके बाद अशोक गहलोत जी अपनी बात कहेंगे और फिर प्रणव झा जी आपके सवाल जो अशोक गहलोत जी से हैं एक एक करके हम वो लेंगे। मैं बगैर विलंब के उसे आपकी अनुमति से शुरू कर रहा हूं। श्रीमती सोनिया गांधी जी ने यह पत्र कुछ देर पहले ही प्रधानमंत्री जी को लिखा है। अप्रैल 7, 2020। डियर प्राइम मिनिस्टर, इन योर कॉल यस्टरडे यू वेरी काइंडली आस्क मी टू कन्वे टू यू एनी सजेशंस अवर पार्टी हैज टू मीट द ग्रेव चैलेंज ऑफ कोविड-19। इट इज इन दिस स्पिरिट दैट आई राइट टू यू। पैरा, आई होप दिस लेटर फाइंड यू सेफ एंड वेल ड्यूरिंग दीज चैलेंजिंग टाइम्स। पैरा, आई एम राइटिंग टू कन्वे आर सपोर्ट फॉर द डिसीजन टेकन बाय द यूनियन कैबिनेट टू रिड्यूस सैलरीज फॉर मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट बाय 30%। ऑस्टेरिटी मेजर्स विच कैन बी यूज टू डाइवर्ट मच नीडेड फंड्स टू द फाइट अगेंस्ट कोविड-19 आर द नीड ऑफ द आवर। इन दिस स्पिरिट I am writing to offer 5 concrete suggestions. I am certain you will find value in them. Para. First, impose a complete ban on media advertisements, television, print, and online, by the government and public sector undertakings for a period of 2 years. The only exception should be advisories for COVID-19 or for issues relating to public health. Given that the central government currently spends an average of 1250 crore per year on media advertisements, not including an equal or greater amount spent by PSUs and government companies, this will free up a substantial amount to alleviate the economic and social impacts of COVID-19. Second, suspend the 20,000 crore Central Vista beautification and construction project forthwith. At a time like this, such an outlay seems self-indulgent to say the least. I am certain that Parliament can function comfortably within the existing historical buildings. There is no urgent or pressing requirement that cannot be postponed until this crisis is contained. This sum could instead be allocated towards constructing new hospital infrastructure and diagnostics, along with equipping our frontline workers with personal protection equipments, PPEs, and better facilities. Third, it makes sense to order a proportionate reduction of 30% in the expenditure budget of for Government of India as well, other than salaries, pensions, and central sector schemes. This 30%, that is rupees 2.5 lakh crore per year approximately, can then be allocated towards establishing an economic safety net for the migrant workers, laborers, farmers, MSMEs, and those in the unorganized sector. Fourth, all foreign visits, including that of the Prime Minister, the President, Union Ministers, Chief Ministers, State Ministers, and bureaucrats, must be put on hold in a similar fashion. Exceptions can be made in case of special emergency or exigencies in national interest to be cleared by the Prime Minister. This amount, which is around 393 crores for just the Prime Minister and Union Cabinet's trips in the last 5 years, can be utilized extensively in measures to combat COVID-19. Fifth, transfer all money,
under PM CARES Fund to the Prime Minister National Relief Fund, PMNRF. This will ensure efficiency, transparency, accountability, and audit in the manner in which these funds are allocated and spent. It seems like a waste of effort and resources to have and create two separate silos for the distribution of funds. I understand that ₹3,800 crores approximately are lying unutilized in the PMNRF at the end of financial year 2019. These funds, plus the amount in PM CARES, can be utilized to ensure an immediate food security net for those at the very margins of the society. Para, every single Indian has made great personal sacrifices to fight this disease. They have complied with every suggestion, instruction, and decision taken by your office and the central government. It is time that the legislature and the executive reciprocate this trust and good faith. Para, please be assured that you have our unwavering support in meeting the grave challenge of COVID-19 facing the country. With regards, Shrimati Sonia Gandhi, address to Shri Narendra Modi. Iska Hindi Rupantar aur Angrezi Rupantar aur Patr ki ek Pratilipi hum sab aapki email par agle 5 minute mein bhej rahe hain. अब मैं बगैर किसी विलंब के तो कई बड़े कॉन्क्रीट सुझाव बहुत सारी फ्रंट पर कोविड 19 से लड़ाई लड़ने के लिए कांग्रेस अध्यक्ष श्रीमती सोनिया गांधी जी ने दिए हैं और प्रधानमंत्री जी से अनुरोध किया है उन पर कार्यवाही करें फौरी तौर से. और अब एक ऐसी शख्सियत जो राजस्थान सरकार कोरोना 19 की लड़ाई में सबसे आगे उभरी है, मैं आदरणीय अशोक गहलोत जी से अनुरोध करूंगा कि पहले वो आपको अपनी बात कहेंगे और फिर आपके प्रश्नों का जवाब लेंगे. आपका बहुत बहुत धन्यवाद. आदरणीय अशोक गहलोत जी, नमस्कार. जैसा कि कोरोना की जो स्थिति बनी देश के अंदर, दुनिया के अंदर बनी थी, तो मेरा मानना है कि जिन राज्यों ने, जिन देशों ने इसको गंभीरता से लिया, वहाँ पर काफ़ी हद तक इस पर रोक लगी और फैलाव नहीं हो पाया. उसमें राजस्थान भी एक है. हमने शुरू से ही, जैसे ही पहला पेशेंट आया राजस्थान के अंदर, इटली का था, पर्यटक था, उसके बाद में हम लोगों ने इमीडिएटली सोसाइटी में इन्वॉल्वमेंट किया, जिसमें चाहे अपोजिशन पार्टियाँ थी उन लीडर्स को बुलाया गया, सोशल एक्टिविस्ट थे उनसे बातचीत की गई, रिटायर्ड डॉक्टर्स थे उनसे बातचीत की गई, और आर्मी, एयरफोर्स, रेलवे, जो सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, दूरदर्शन, आकाशवाणी, इन लोगों की मीटिंग की गई. इस प्रकार से हमने कोशिश की कि रिटायर्ड डॉक्टर्स जो एक्सपीरियंस रखते हैं उनकी अलग मीटिंग की गई, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज हैं उनको बुलाया गया. तैयारी हमने इस प्रकार से कर ली जिससे कि आने वाले वक्त में लड़ाई हम लोग लड़ सकें कोरोना के खिलाफ में. उसमें हम काफ़ी हद तक कामयाब हुए मेरा मानना है. हालांकि अभी भी पेशेंट आ रहे हैं पॉजिटिव और हम लोग लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं. जिला प्रशासन और स्टेट लेवल पर लगातार जो हमने कोर ग्रुप बनाया है मॉनिटरिंग के लिए, तत्काल निर्णय लेने के लिए, एशियस होम की अध्यक्षता में, इसके अलावा हमने वार रूम बनाए हैं स्टेट लेवल पर और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, एडीएम की अध्यक्षता में. हेल्थ के लिए अलग से वॉर रूम बनाया गया है एसीएस हेल्थ के अध्यक्षता में. इस प्रकार से हम लोगों ने लगातार जो स्क्रीनिंग की है वो भी, राजस्थान की आबादी करीब 7.5 करोड़ है, 1.7 फैमिलीज को अभी तक हमने टच कर लिया है. इसका मतलब करीब करीब 5 करोड़ लोगों तक हमने स्क्रीनिंग की है बहुत बड़े स्केल पर, और 15,000 टेस्ट कर लिए जो केरल के बाद में सबसे अधिक है लगभग राजस्थान के अंदर, और 1,00,000 बेड हमने चिन्हित कर लिए हैं पूरे प्रदेश के अंदर, विभिन्न जिलों के अंदर. 25 करोड़ रुपए हमने इंसेंटिव रखा है हेल्थ डॉक्टर्स, नर्सेज, उन लोगों के लिए
और वॉर रूम के अलावा जो मैंने आपको बताया कि क्राइसिस मैनेजमेंट के लिए अलग से विंग बनाई गई है और मैं खुद लगातार उसकी मॉनिटरिंग कर रहा हूँ। इस प्रकार से हमने धारा 18 मार्च को ही सीआरपीसी धारा 144 के अंतर्गत 20 लोग से ज्यादा इकट्ठे नहीं हो पाएंगे, मंदिर मस्जिद जितने गुरुद्वारे हैं उनको बुला के धर्मगुरुओं से बात करी गई, उनकी मीटिंग की गई, उनको रिक्वेस्ट किया गया आप खुद अपील करो अपने फॉलोअर्स की ऐसी स्थिति पैदा ही नहीं हो, सोशल डिस्टेंसिंग बहुत जरूरी है और आपको उसको मानना पड़ेगा। अल्टीमेटली सबने माना तो हमने पहले से ही जो है 144 लगा करके लोगों की सोशल डिस्टेंसिंग शुरू कर दी थी, उसका लाभ हमें मिला था। और इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे यहाँ स्वाइन फ्लू के वक्त में कुछ नहीं था तो हम लोगों ने उस वक्त में जो लैब्स वगैरह बनाई थी, पहले पुणे और दिल्ली भेजनी पड़ती थी सैंपल, उसका फायदा हमें मिला है राजस्थान के अंदर सभी संभाग के मुख्यालय पर हमारी लैब से, और हम कैपेसिटी बढ़ा दी 200 से 1500 कैपेसिटी हो गई जयपुर के अंदर भी टेस्ट करने की। इस प्रकार से हम लोगों ने लगातार काम करके ये स्थिति कर दी, लोगों में कॉन्फिडेंस पैदा हो गया। आज राजस्थान में मैंने अभी 2 दिन में राजस्थान भर में सब जिलों में बात करी, हमारे चुने हुए जनप्रतिनिधियों से चाहे किसी पार्टी के थे, करीब करीब सबने कहा कि नहीं हमारे यहाँ कोई शिकायत नहीं है, जिला प्रशासन भी पब्लिक भी और पॉलिटिशियन भी सब पार्टी के लोग मिलकर काम करें, ऐसा माहौल राजस्थान बन चुका है, उसी माहौल में हम लोग अब काम कर रहे हैं। भीलवाड़ा और रामगंज जो है ये हमारे लिए चिंता का विषय था, भीलवाड़ा के अंदर जो काफी लोग उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, मैं भी कहना चाहूंगा कि उसमें हमने कोई घर छोड़ा ही नहीं, पूरे घर घर के अंदर हमने करीब 3000 टीमें बना करके हम लोगों ने उसको लोगों के 32 लाख लोग तक हम पहुंचे, इसकी निकली गई करीब 6 लाख हाउस होल्ड को, 6 लाख हाउस होल्ड तक हम पहुंचे और कोई 27 केस में आ गए थे, वो चिंता का विषय था, 2 की डेथ हो गई थी जो बहुत बुजुर्ग थे और कई बीमारी से ग्रस्त थे वो, बाकी सबका इलाज ढंग से चल रहा है। और जिस अस्पताल में आया था डॉक्टर की बेवकूफ़ी से ये सब कुछ फैला, इमीडिएटली हम लोगों ने 19 मार्च को ही जो है धारा 144 के अंतर्गत कर्फ्यू लगा दिया, और सीमा जिले की हो या सिटी की हो वो सब सील कर दी गई, ट्रांसपोर्टेशन बंद कर दिया गया, कोई मूवमेंट नहीं रोडवेज का नहीं, रेलवे का पहले बंद हो चुका था, कॉमर्शियल प्राइवेट वाहन सब रोक लगा दी गई, और पॉजिटिव केसेज जो थे उसकी हम लोगों ने क्लस्टर मैपिंग करी, ये चिन्हित हो गए, उसके आधार पर हम लोगों ने आगे बढ़े। तो मैं कह सकता हूँ कि वहाँ भीलवाड़ा के अंदर जिस प्रकार से चाहे वो ICU की बात हो, 27 हॉस्पिटल्स को हम लोगों ने करीब 1541 रूम को क्वारंटाइन की सुविधाएं उपलब्ध कराई गई, 22 हॉस्टल्स में इंस्टीट्यूशन के करीब 12,000 क्वारंटाइन रूम्स को हमने तब्दीली कर दिया, और 20-25 बेड के 4 अस्पतालों को आइसोलेशन वार्ड में अलग बनाए उनको। इस प्रकार आज भी वहाँ पर 950 व्यक्ति क्वारंटाइन सेंटर में है और 7,620 लोग होम्स क्वारंटाइन में कड़ी निगरानी में रखे हुए हैं, कड़ी निगरानी के अंदर। इस प्रकार घर घर में एसेंशियल फूड सप्लाई की गई, होम डिलीवरी की गई, एक प्रकार से रूटलेस कंटेनमेंट जैसे हम कहते हैं इज द की ऑफ द प्रिवेंट द स्प्रेड ऑफ COVID-19 इन एनी सिटी, ये एक नारा दिया हम लोगों ने, अगर आपको COVID-19 की रक्षा करनी है तो रूटलेस कंटेनमेंट की पॉलिसी अडोप्ट करनी पड़ेगी, उसी से आप लोग कामयाब हो पाएंगे मेरा मानना है। धन्यवाद। सोशल सिक्योरिटी को मैं कहना चाहूँगा, उसको हमने बड़ा पैकेज इस प्रकार दिया जिससे कि पूरे राजस्थान में लोग कॉपरेट कर रहे हैं, घरों में बंद भी है, बाहर नहीं आ पा रहे हैं लगातार, तब भी हम लोगों ने करीब 2,500 करोड़ का लोकल पैकेज दिया है हम लोगों ने, जिसके आधार पर आप समझ लीजिए 78 लाख पेंशनर जो थे उनको 2 महीने की पेंशन एक साथ दे दी तो उनके 3-4 हजार रुपये आ गए उनके पास में। करीब 31 लाख लोगों को हमने चिन्हित किया है, 31 लाख प्लस 2, 33 लाख जो मजदूर भी है, जो डेयरी मजदूर करने वाले लोग थे, BPL थे, स्टेट BPL अंत्योदय योजना के, जिनको हमने पहले 1,000 रुपये दिए फिर 1,500 रुपये दिए, 2,500 रुपये उनके खाते में डाल दिए गए, उससे उनको तसली हो गई, उनकी परचेजिंग पावर बढ़ गई। 10 किलोग्राम गेहूँ पहले 5 दे रहे थे, फिर केंद्र सरकार ने घोषणा करने के बाद 10 किलोग्राम गेहूँ प्रति हेड, और 1,11,00,000 परिवारों को उसमें हम लोग फ्री दे रहे हैं उनको, अधिकांश लोगों को, और साथ में 1 किलो दाल दे रहे हैं,
गर्भवती महिलाओं के लिए ट्रैकिंग अलग सुविधा करी है, जिससे कि आज अगर कर्फ्यू लगा हुआ है या लॉकडाउन है, लॉकआउट है, तब भी मतलब उन महिलाओं की ट्रैकिंग हो सके और डिलीवरी के वक्त उनको तकलीफ नहीं आए, पूरी ट्रैकिंग राजस्थान में करने का हम लोगों ने निश्चय किया। और एनजीओ और सोशल वर्कर बहुत आगे आ रहे हैं, तो घर घर में कोई भूखा नहीं रहे, ये हमारा नारा है। राजस्थान में कोई भूखा नहीं सोएगा, और उसमें हम लोग कामयाब रहे हैं। इतने लोग आगे आगे आ रहे, जयपुर में करीब 1 लाख लोग प्रतिदिन खाने के पैकेट वो पहुंचा रहे होंगे एनजीओ सरकार मिलकर के। इस प्रकार मैं समझता हूँ कि बिजली में पानी में हमने रेफर कर दी, बिल जिनके आ रहे थे, पशु पक्षियों के लिए लाने की अलग व्यवस्था की गई। एक प्रकार से आप समझ लीजिए कि पूरी सरकार और पूरी ब्यूरोक्रेसी, पूरे पॉलिटिकल लोग और तमाम पार्टियों के लोग, तमाम जनता के सोशल वर्कर समझ लीजिए आप, कोई भी आज अपना कोई फील नहीं करता मैं अलग थलग हूँ, सब इन्वॉल्व अपना को किए हुए हैं और राजस्थान उस माहौल में हम लोग इसका मुकाबला कर रहे हैं। धन्यवाद। बहुत बहुत शुक्रिया आदरणीय गहलोत साहब। प्रणव झा जी, क्या आप एक एक करके जी सवाल कहेंगे प्लीज? हमारे मित्रों ने कुछ सवाल मुझे भेजे हैं, मैं एक एक करके बताता हूं सर। पहला सवाल जो है वो लॉकडाउन से संबंधित है, वो पूछना चाहते हैं कि क्या आप लॉकडाउन को 14 तारीख से आगे बढ़ाएंगे, अगर नहीं तो क्या चरणबद्ध तरीके से इसे खत्म करेंगे? देखिए, जो आप कह रहे हैं वही प्रश्न बना हुआ देश के अंदर दोनों बातों का, केंद्र सरकार क्या रुख अपनाती है मालूम पड़ेगा 14-13 तारीख को। तो हमारा मानना है कि केंद्र और राज्य सरकारें मिलकर के जो नीति बना रही है, एक दूसरे को कम्युनिकेट कर रहे हैं अपने अपने व्यूज, उसके बाद में एक ऐसी व्यूज बनना चाहिए जिससे कि, क्योंकि अलग अलग राज्यों की स्थिति अलग अलग बनी हुई है, तो हमें वो भी देखना पड़ेगा किन राज्यों में कितने पेशेंट है वहाँ पर। अभी आज हमारे यहाँ करीब 40 जगह कर्फ्यू लगे हुए हैं, हमने जो भी कोई पेशेंट मिलता है, 1 मिलो या 2 मिलो या 3 मिलो, हम लोग उसके 2 किलोमीटर के एरिया में कर्फ्यू लगा देते हैं। तो कर्फ्यू आधारित नीति भी हमारी चल रही है मुकाबला करने के लिए, और उसमें बहुत कामयाब है। जैसे झुंझुनू के अंदर 6 पेशेंट आ गए थे, इमिजिएटली हमने पूरे एरिया को कॉरिडोर करके वहाँ कर्फ्यू लगा दिया और उसके कारण से आगे नहीं बढ़ पाया मामला। इस प्रकार से अलग अलग राज्यों की स्थिति अलग अलग बनी हुई है, तो सब राज्यों को सोचना पड़ेगा केंद्र सरकार की जो गाइडलाइन होगी। आज भी हम केंद्र सरकार की गाइडलाइन, चाहे वो हेल्थ मिनिस्ट्री की हो, होम मिनिस्ट्री की हो या सरकार की हो, उसको हम फॉलो कर रहे हैं, पर साथ में हम लोग अपने सुझाव भी देते हैं। साथ में हम चाहेंगे कि राज्य सरकारें, जैसे पहले हमने सबसे पहले हम लोगों ने लॉकआउट किया था देश के अंदर, उसी रूप में हम अपना फैसला खुद करें जिससे कि हमारी स्थिति क्या है उस पर लोगों को तकलीफ भी नहीं हो। आज काम धंधे बंद पड़े, इंडस्ट्री बंद पड़ी है, सरकार की रेवेन्यू का लॉस सही है, तो लोग मजदूर कहाँ जाएंगे, उनकी मजदूरी का क्या होगा, लोग भूखे कैसे सोएंगे। तो तमाम बहुत बड़ी चुनौती हमारे सामने है, पर हमने उसका मुकाबला अच्छे ढंग से किया है। हम चाहेंगे कि उसके बाद में जो स्थिति बने उसको इस रूप में खोला जाए जिससे लोगों को तकलीफ भी नहीं हो और बाबा लगाना भी नहीं पड़े, ये हमारी सोच है। सर, अगला सवाल राजस्थान पत्रिका के शादाब अहमद जी ने पूछा है, वो जानना चाहते हैं कि आपने 2 बार प्रधानमंत्री जी को पत्र लिखा है, अधिकांश राज्यों की माली हालत खराब बताई जा रही है, क्या केंद्र सरकार राज्यों की मदद नहीं कर पा रही, जरूरत के मुताबिक उपकरण और संसाधनों की कमी है, क्या कोरोना को लेकर भी अब सियासत होने लगा है? देखिए, केंद्र सरकार ने जो पैकेज घोषित किया वो मैं समझता हूँ कि एक पहला वेलकम स्टेप था, जिन्होंने एक मैसेज दिया कि हम पैकेज दे रहे हैं, पर हमने उस वक्त भी कहा था कि उससे काम नहीं चलने वाला, क्योंकि सबको मालूम है राज्यों की स्थिति क्या बनी हुई है पहले से ही। COVID-19 आने के पहले से ही राज्यों की स्थिति पूरे देश में नाजुक बन चुकी थी, क्योंकि जो इकोनॉमिक स्लो डाउन चल रहा है देश के अंदर, GST के पैसे नहीं आ रहे केंद्र के पास में भी, उन्होंने पैसे रोक रखे हैं राज्यों के सब जगह, ना ग्रांट मिल रही है पूरी, ना GST का फंड मिल रहा, ना CST कोई बकायदा मिल रही थी, पहले संकट में थे। और लॉकडाउन के बाद में आप सोच सकते हो कि क्या स्थिति बनी होगी राज्यों की, तो केंद्र के पास तो RBI बैंक भी है, अन्य सुविधाएं हैं, राज्यों के पास कुछ भी नहीं है। वो तो अगर लोन भी लेना हो तो हमें मांग करनी पड़ती है कि आप 3% से 5% कर दीजिए लोन को, जो हमने मांग करी हुई है। RBI जो हमें पैसे देती है, हम कहते हैं इंटरेस्ट फी दे दीजिए, उन्होंने इंटरेस्ट के साथ में अभी घोषणा करी है। तो कई सुझाव मैंने माननीय प्रधानमंत्री के साथ में जब VC हुई थी, मुख्यमंत्री, तब भी मैंने कहा था
कि एटलीस्ट आप 1 लाख करोड़ पूरे देश के सब राज्यों को अलग से ग्रांट करो और साथ में आप इस प्रकार बंटवारा करो राज्यों में कितने पेशेंट हैं, आबादी कितनी है, और जो जीएसटी काउंसिल की जो गाइडलाइन है या इंटर स्टेट काउंसिल की गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग आप बंटवारा कर सकते हो। उसके अलावा मैंने कहा ये जो इक्विपमेंट है, मेडिकल इक्विपमेंट है, चाहे वेंटिलेटर हो, चाहे वो पीपीई हो या पीसीआर हो लैब के लिए, जो भी इक्विपमेंट है उसकी सेंट्रलाइज आप जो है व्यवस्था करवाओ, फिर राज्यों को दो। तो उनको राज्यों को अलग अलग कोई टेंडर की तरफ दौड़ रहा है, कोई और टेंडर खत्म कर रहा है, तो कई कंपनी आगे आगे, तो उनको असुविधा हो रही है। तो भारत सरकार को चाहिए कि वो सेंट्रली आई देश का जो राष्ट्रीय रिसर्च का विंग है आईसीएमआर को चाहिए कि वो सारी व्यवस्थाएं करे, उसके बाद में वो बंटवारा करे। उससे क्या होगा, स्मूथली सब राज्यों के पास जैसी रिक्वायरमेंट है उतनी उतना उनको इक्विपमेंट मिल जाएंगे। उसी प्रकार हमने कहा एसेंशियल कम्युनिटी का मामला है, सारा देश ब्लॉक ब्लॉकडाउन हो चुका है, तो किस प्रकार से सामग्री का ट्रांसपोर्टेशन हो, तो वो व्यवस्था भी मैं समझता हूँ कि हमने कहा था उनको कि आप ऐसी व्यवस्था करें जिससे कि आपूर्ति की जो श्रृंखला है उसका एक प्रोटोकॉल बन जाए, उसके माध्यम से भी सप्लाई पूरे मुल्क में लागू हो जिससे लोगों को तकलीफ नहीं हो। कई हमने सुझाव दिए थे। मैं आशा करता हूँ कि ऐसे वक्त में भारत सरकार और केंद्र सरकार और केंद्र और राज्य सरकारें मिलकर काम करें, और हमारी कांग्रेस प्रेसिडेंट सोनिया गांधी जी ने पत्र लिख के विश्वास दिलाया प्रधानमंत्री जी को कि आप निश्चिंत रहे, पूरी कांग्रेस पार्टी आपके साथ खड़ी मिलेगी आपको। उसके बाद मैं समझता हूँ कि प्रधानमंत्री की ड्यूटी है कि वो तमाम पॉलिटिकल पार्टियों को या सबको साथ लेके चलें और फैसले वो करें जो देश के लोग उसको वेलकम करें, मेरा मानना है। उसी रूप में हम लोगों को आगे बढ़ना चाहिए। और जो कई मांगे ऐसी होती है जिन्हें नरेगा मजदूर है, मिस्टर सोनिया गांधी ने कहा कि आप इसके लिए कम से कम 21 दिन का जो उनका पेमेंट है वो आप एडवांस कर दीजिए, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो गांव गांव के अंदर कोई आदमी भूखा नहीं सोए, ये हम कह रहे हैं। राजस्थान में आपको विश्वास दिलाता हूँ कि राजस्थान में इतनी शानदार व्यवस्था करी है, लगभग हमने हर घर को टच कर लिया है, हर गरीब को टच कर लिया है। आज गरीबों के घर बैठे हुए पैसे पहुंच रहे हैं, जिनके खाते नहीं है कलेक्टर को एडवांस पैसे भेज दिए गए, वो उनको बांट रहे हैं, 1000 रुपये बांट रहे हैं, 1000 1.5 हज़ार रुपये बाद में उनको और देंगे। इस प्रकार आज हमारे यहाँ पूरे आम जनता, चाहे वो डेस्टिट्यूट है, चाहे बीपीएल है, स्टेट बीपीएल है, अंत्योदय है, या मजदूर है, उन सबको हम लोग रखवाली कर रहे हैं, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। सर अगला सवाल इसी से संबंधित है। किसी ने पूछा है कि राजस्थान का जीएसटी से समेत कुल कितना हिस्सा केंद्र सरकार से बनता है और आपने कितनी बार इसकी केंद्र से मांग की है। अभी जीएसटी के आधार पर क्या मांग रहे हैं, अभी तो हम लोग जो उनको मालूम है कि जो हमें जो हिस्सा मिलना चाहिए, अभी पिछले साल भी नहीं मिल पा रहा, 17,000 करोड़ रुपए कम कर दिए उन्होंने हमारे। अब स्थिति यह है कि जो हमने सुझाव दिए उनको 1 लाख करोड़ के दिए हैं, आरबीआई बैंक के माध्यम से बिना इंटरेस्ट लोन मिलने की बात कही है। हमने कहा है कि जीडीपी का जो आप 3% देते हो उसको 5% करो, हमें लोन की बढ़ाई हमें, ये इस प्रकार से हमने मांग करी है। अभी उसके ऊपर कोई उत्तर नहीं आया है। सर अगला सवाल है, इंडिया टीवी के विजय लक्ष्मी जी ने पूछा है कि दिल्ली और महाराष्ट्र में जो केसेस आ रहे हैं वो ज्यादातर तबलीगी जमात से जुड़े हुए हैं, क्या राजस्थान में भी ऐसा है। देखिए मेरा मानना है कि ये तबलीगी जमात का जो मामला हुआ है दिल्ली में, पूरे मुल्क के अंदर एक ऐसा इश्यू बन गया और सब राज्यों में या कई राज्यों में इनके तबलीगी जमात के जो लोग गए हैं पहले धार्मिक प्रवचन में गए हैं, जैसे भी गए हैं, और वो केसेस भी आए हैं, इस पर कोई दो राय नहीं है। तो मेरा मानना है कि बहुत सीरियस मामला है और ये ऐसा मामला बन गया कि गलती किसकी रही है वो भी देखना पड़ेगा। एक तरफा हम लोग ऐसे चला दिए देश के अंदर, एक तरफ तो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई फारसी जैन सब मिलकर लड़ी लड़ रहे हम लोग, उसके बीच में अगर किसी ने गलती की तो सलाह मिलनी चाहिए, मुख में दर्द होने चाहिए। और अगर मान लो कोई आयोजन करे तो आप अभी रोक देते, आप उनको कड़े से पेश आते, कौन आपको मना कर सकता। मैं चाहता हूँ कि इसकी तो सुप्रीम कोर्ट का कोई रिटायर्ड जज या सिटिंग जज है
उसे जांच होनी चाहिए। इतना बड़ा मुद्दा देश में नहीं दुनिया में बन चुका है, तो क्यों नहीं मतलब सच्चे सामने आए, देश के सामने सच्चे सामने आए, जिससे कि आप अगर किसी ने बेईमानी करी है, आरोप लग रहे हैं, आप उनको बैन कर दीजिए, कौन मना करेगा आपको, आप उनके खिलाफ एक्शन कीजिए, जेल भेज दीजिए। और मान लीजिए उन्होंने इतला करी टाइमली और SDO ने कार्रवाई नहीं करी, DM ने कार्रवाई नहीं करी, पुलिस ने कार्रवाई नहीं करी, WHO वाले पास जा रहे हैं सैंपल लेके आ रहे हैं, फिर वो बैठे बैठे हुए हैं, ये कैसे संभव हो सकता है? तो मैं समझता हूँ इसके लिए ऊपरी विचार होना चाहिए, जब जाके अगर सच्चाई सामने आएगी, क्योंकि एक SIU बन गया है, पूरे देश के लोगों में अलग तरह का माहौल बना दिया गया, जो कि आज COVID-19 का मुकाबला करने के माहौल में उचित नहीं कहा जा सकता, मेरा मानना है। सर हाँ, रणदीप जी कुछ कहना चाहते हैं, इसमें जोड़ना चाहते हैं, बोले सर। और आपकी अनुमति से इसमें जो आदरणीय अशोक गहलोत जी ने कहा और तबलीगी जमात पर प्रश्न था, मैं फिर पार्टी की ओर से कहना चाहूंगा, तीन या चार बड़े महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहले दिन से ही कहा, वो तबलीगी जमात हो, वो कोई और समूह, व्यक्ति, धड़ा या संस्था हो, जो कोई भी लॉकडाउन का अगर किसी ने उल्लंघन किया है या फिर टूरिस्ट वीजा का दुरुपयोग किया है, तो देश के कानून के अनुरूप बगैर कोई बात देखे उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। इसमें पूरा देश इकट्ठा है, कोई शक शुभा की गुंजाइश ही नहीं। पर दो या तीन प्रश्नों का जवाब मीडिया के साथियों को भी सरकार से पूछना पड़ेगा। पहला, तबलीगी जमात को 15 या 16 या 17 मार्च को वो सारा जमावड़ा करने की इजाजत, अनुमति किसने दी थी? हम जानते हैं कि दिल्ली में कानून व्यवस्था, भारत सरकार और आदरणीय केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी के नीचे आती है। ऐसे में क्या सरकार ने आज तक ये बताया कि तबलीगी जमात को वो जमावड़ा करने की इजाजत दी ही किसने? जब महाराष्ट्र में कांग्रेस के साझेदारी वाली सरकार ने इस प्रकार की इजाजत देने से इनकार कर दिया था। दूसरी बात, क्या केंद्रीय गृह मंत्री ने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार को निजामुद्दीन रात के 2 बजे भेजा? अगर हां तो ऐसा क्यों? नंबर तीसरा सवाल, यह सही है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार श्री अजीत डोवल जी रात को वहां एक मौलाना साहब से मिलने गए थे, क्या अजीत डोवल जी और केंद्रीय गृह मंत्री बताएंगे कि वो मौलाना साहब से रात को 2 बजे क्यों मिलने गए थे और उसके बाद वो मौलाना फरार क्यों है? इस बात की भी जरूर सरकार को जांच कर कार्रवाई करनी चाहिए। और क्या वार्तालाप केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी, माननीय अजीत डोवल जी और वहां जमात के जो निजामुद्दीन में लोग थे उनके बीच हुआ? मुझे लगता है इस पूरे मामले की जांच में इन दोनों तीनों पहलुओं की जांच भी आवश्यक है और सरकार को खुले मन से बाहर आकर इस बारे में जवाब देना चाहिए। धन्यवाद। आदरणीय गहलोत साहब अगला सवाल लें। सर अगला सवाल है द हिंदू से जिगीश जी पूछ रहे हैं, विल द डिसीजन टू अलाउ एक्सपोर्ट ऑफ एसेंशियल मेडिसिन इंपैक्ट द प्रिपेयर्डनेस ऑफ स्टेट्स इन फाइटिंग कोविड? ऑल्सो आर यू सेटिस्फाइड अबाउट द अवेलेबिलिटी ऑफ PPEs एंड अदर सेल्फ केयर इक्विपमेंट्स? राजस्थान में तो हम लोग काफी हमने इंतजाम कर रखा है, उसके बाद में भी हम लोगों ने और कोशिश कर रहे हैं कि एक तो किस प्रकार से रैपिड टेस्ट हो, उसके लिए हम लोग ऑर्डर कर रहे हैं, PPE इक्विपमेंट हो या कोई भी हो, हम लोग इसके लिए अलग से व्यवस्था कर रखी है, हमारी पूरी टीम इस काम में लगी हुई है। इसमें हम लोग इक्विपमेंट में कमी नहीं आने देंगे, टाइमली चाइना से भी और अन्य मुल्कों से भी बात हो रही है और 5-7 दिन में और किट्स आ जाएंगे, तो जांच भी होगी और डॉक्टर्स का नर्सेज के सिक्योरिटी के लिए पूरा व्यवस्था हम लोग कर रहे हैं। और जो एक्सपोर्ट करते वक्त में राज्यों की जरूरतों को ध्यान रखना चाहिए, एक्सपोर्ट भी काफ़ी किया गया
ये समझ के परे, आज भी समझ में नहीं आता जब मीडिया में आप साथियों लिखते हैं कि पिछले दिनों में भारी संख्या में पीपीई और वेंटिलेटर वगैरह सब एक्सपोर्ट किए गए हैं दूसरे मुल्कों को, ये समर के परे हैं, इसका स्पष्टीकरण कभी सरकार की तरफ आया नहीं है। कैन आई आस्क क्वेश्चन? प्रणव सर, हाँ एक मिनट। हाँ सर, ये सवाल है कि मुख्यमंत्री जी, किसानों की खेतों में खड़ी फसलें समेटने, अगली बिजाई करने में काफी समस्याएं आ रही है। बहुत से किसान एक से दूसरे इलाके में जमीन किराए पर लेकर खेती कर रहे हैं, जिन्हें सोशल डिस्टेंसिंग के साथ वहां जाने के लिए कई परेशानियां झेलनी पड़ रही है। वहीं उन्हें बीज खाद व फसल निकालने के लिए मशीनों की किल्लत महसूस हो रही है। सब्जी बेचने वाले किसानों की हालत तो और भी खराब है, क्योंकि मीडिया तक खुदरा ग्राहक भी नहीं पहुंच पा रहा। इसमें हम लोग कुछ चिंतित हैं और अभी हम लोग कृषि पर मंडियां भी खोल रहे हैं, क्योंकि उनका एमएसपी से धान खरीदना भी था, हम लोगों को तकलीफ आ रही उसके अंदर भी। और अभी जब सीजन चल रही है रबी की, उसके लिए भी हम लोग लगे हुए हैं, क्योंकि जो कंपनी है ट्रैक्टर टैफे कंपनी है, उन्होंने ऑफर किया है कुछ ट्रैक्टर भी, इक्विपमेंट भी फ्री ऑफ चार्ज किसानों की हेल्प देने के लिए। इस प्रकार से हमारा प्रयास है कि किसानों को जो तकलीफ आ रही है वो गाइडलाइन भी हमने जारी करी, और पंजाब से जो मशीन आती है फसल कटाई के लिए उसका भी इंतजाम किया, सीएम पंजाब से भी हमने रिक्वेस्ट करी है। इस प्रकार हम लोग बगैर लगे हुए हैं। अगला सवाल है सर कि हम राजस्थान में रैपिड टेस्टिंग कब से देखने वाले हैं, हम कब करेंगे रैपिड टेस्टिंग? करीब 7-8 दिन लग जाएंगे। आज हम ऑर्डर देने जा रहे हैं 10 लाख किट का, तो हमें उम्मीद है कि 7-8 दिन में वो सब व्यवस्था हो जाएगी और चाइना जाएगा। उसके बाद हम लोग बड़े स्केल में रामगंज जो एरिया हमारा हॉटस्पॉट बना हुआ है जयपुर के अंदर, वो हमारे जिला वैसे बना हुआ है, हम लोग जल्दी करने जा रहे हैं। जी सर, अगला सवाल रणदीप सिंह सुरजेवाला जी से है। सर आपसे पूछा जा रहा है कि आज अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप ने भारत सरकार से एक रिटेलिएशन की बात की है, वो दवाइयों से अनुबंध के बारे में बात कर रहे थे, तो उस पर वो कांग्रेस पार्टी की प्रतिक्रिया जानना चाहते हैं। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष माननीय राहुल गांधी जी ने इसका सबसे सार्थक जवाब दिया है। एक मानवीय तरीके से हम हमारे सब मित्रों की मदद करेंगे, पर पहली मदद हर भारतीय की करेंगे। भारतीयों की जान जोखिम में डालकर विदेशों में दवाई सप्लाई नहीं की जा सकती। अमेरिका हमारा मित्र है, पर अमेरिका के राष्ट्रपति माननीय डोनाल्ड ट्रंप जी को कोई अधिकार नहीं कि वो भारत से धमकी भरी भाषा में बात करें या भारत पर और भारत सरकार और प्रधानमंत्री पर दबाव डालकर जीवन रक्षक दवाइयों के निर्यात को, जो भारतीयों की जीवन की रक्षा के लिए आवश्यक है, उसके निर्यात को खुलवाएं। हमें उम्मीद है आदरणीय प्रधानमंत्री जी कूटनीतिक नीति के अनुरूप इस धमकी भरे लहजे का संज्ञान भी लेंगे और भारतीयों की सुरक्षा के लिए आवश्यक कदम भी उठाएंगे। धन्यवाद सर। मैं सवाल फ्लोर खोलना चाहता हूँ। पीटीआई से संजीव जी वेट कर रहे हैं, एबीपी से जैनेन जी, एएनआई से सिद्धार्थ जी, बारी बारी से तीनों सवाल पूछें। नमस्कार गहलोत साहब, मैं संजीव चोपड़ा बोल रहा हूँ। नमस्कार। मैं जानना चाह रहा हूँ कि अब जैसे स्थिति थोड़ी सी नियंत्रण में है और लॉकडाउन को खोलने की बात चल रही है, तो आप क्या समझते हैं कि लॉकडाउन खोलने की स्थिति है या नहीं, और दूसरा क्या सेंटर को इस डिसीजन लेने में स्टेट्स के साथ कंसल्ट करने के बाद ऐसा डिसीजन लेना चाहिए, कि कुछ मुख्यमंत्रियों ने ऐसी बात कही भी है? देखिए, अभी मैं समझता हूँ कि वैसे 21 दिन बहुत ज्यादा होते हैं पब्लिक को आप घरों में रखे हैं और सारे लॉकडाउन में सारे फैक्ट्री सारे छोटे बड़े उद्योग धंधे सब बंद पड़े हैं। आर्थिक रूप से हम किस दिशा में जा रहे हैं आप सोच सकते हैं। पूरा मुल्क चिंतित है, आम जनता चिंतित, हम सब चिंतित हैं।
परंतु जिंदगी और जीवन बचाना भी बहुत आवश्यक है। इसलिए मेरा मानना है कि हम ऐसा कोई स्टेप नहीं उठा सकते इमीडिएटली जिससे कि जीवन खतरे में पड़ जाए। इसलिए हमने दो टास्क फोर्स बनाई है। पीएम के साथ में जब बीसी हुई थी तब ये बात सामने आई थी कि हमें राज्यों की क्या भूमिका या क्या राय है वो जानना चाहेंगे पीएम भी। तो दो टास्क फोर्स बनाई हम लोगों ने, जिसमें लॉकडाउन कैसे खुले, किस फेजेज में खुले, और दूसरा आर्थिक सुझाव कैसे हो, अर्थव्यवस्था की पटरी में गाड़ी कैसे वापस आए। दोनों बातों को लेके एक टास्क फोर्स बनाई है। जो हमारे ब्यूरोक्रेट है वो मिस्टर अरविंद मायराम है, एक हमारे रिटायर्ड जो पहले सेक्रेटरी थे फाइनेंस सेक्रेटरी केंद्र में, उनकी अध्यक्षता में, एक हमारे खुद के यहाँ पर एशियस होम में उनकी अध्यक्षता में ये काम हम देख रहे हैं। किस रूप में उनकी रिपोर्ट आती है उसके बाद में तय करेंगे किस रूप में आगे बढ़ते हैं। पर मेरा मानना कि जीवन बचाना हमें बहुत आवश्यक है, उसके लिए हमें सोचना पड़ेगा बहुत गंभीरता से। आज स्थिति ऐसी नहीं है कि हम एकदम उनको विथड्रॉ करें, लॉकडाउन को विथड्रॉ नहीं कर सकते, करना पड़ेगा तो फेजेज में ही करना पड़ेगा, मेरा एक खुद का कॉमन सेंस कहता है। जी जैनेन्द्र पूछे अपना सवाल। जैनेन्द्र फ्रॉम एबीपी। नमस्ते सर। नमस्कार सर। मेरा सवाल ये सर कि आपके प्रेस कॉन्फ्रेंस के शुरुआत में ही सोनिया जी की चिट्ठी के बारे में रणदीप सुरजेवाला जी ने जानकारी दी, उसमें दो बिंदु जो हैं सोनिया गांधी जी ने प्रधानमंत्री को सुझाव दिए हैं कि विदेश यात्राओं पर रोक लगाई जाए, सरकारी विदेश यात्राओं पर, उसमें मुख्यमंत्री और प्रदेश सरकारों में मंत्री और अफसरों का भी जिक्र है, और दूसरा कहा है उन्होंने सुझाव दिया है कि 2 साल तक मीडिया विज्ञापन पर रोक लगाए सरकार स्वास्थ्य सेवाओं और कोरोना को छोड़कर। तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि क्या पार्टी अध्यक्ष के सुझाव को आप लोग अपने राज्य सरकारों में भी, खासतौर पर राजस्थान सरकार में, फॉलो करेंगे कि क्या 2 सालों तक विज्ञापन पर रोक लगाएंगे और विदेश यात्राओं पर रोक लगाएंगे। सर देखिए, कांग्रेस ने लेटर लिखा है, आप सोच सकते, सोच समझ के लिखा है, क्योंकि इन दोनों मामले में अति हो गई थी, पूरा मुल्क जानता अति हुई थी, लोगों में चर्चाएं थी, ये अपना विवाद के विषय बन गए थे दोनों बातें, इसलिए उनको ये लिखना पड़ा है। और राज्य सरकारें भी जितना संभव होगा वे उस लाइन पे चलेगी, आगे चलेगी, जो कांग्रेस शासित राज्य उसके लिए मैं कह सकता हूँ। संदीप सर कुछ जोड़ना चाहते थे आप? जी जैनेन्द्र जी, अगर आपने ये ध्यान दिया हो तो श्रीमती सोनिया गांधी जी ने केंद्र सरकार को एडवर्टिजमेंट्स और केंद्र और प्रांतीय सरकारों को विदेश यात्राओं को लेकर सुझाव दिया है। प्रांतीय सरकारों को अपने विवेक से यह निर्णय लेना होगा। एडवर्टिजमेंट्स को लेकर लगभग लगभग 4,000 करोड़ से अधिक रुपया हर साल केंद्र सरकार, उनकी पीएसयू और सरकारी कंपनीज, और कुछ साथी ये भी कहते हैं कि ये रुपया 5,000 करोड़ रुपया से अधिक है खर्च करते हैं। अब एमपीज अपनी सैलरीज में कट ले रहे हैं, आज जब लोगों की रोटी और रोजगार जा रही है, तो आज सारा पैसा कोविड 19 से जो स्वास्थ्य और अर्थव्यवस्था दोनों की लड़ाई है उसमें लाने की आवश्यकता है। पर शायद आपने ध्यान नहीं दिया कि श्रीमती सोनिया गांधी जी ने 20,000 करोड़ रुपया जो संसद के नए दफ्तर बनाने पर खर्च किए जा रहे हैं उसको भी फौरन खारिज कर इनसे अस्पताल और पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट की राय दी है। भारत सरकार का वो सारा खर्चा अगर आप केंद्रीय स्कीम्स जो हैं उनको निकाल दें, सैलरी और पेंशन को निकाल दें, तो अगर 30% बाकी के खर्चे पर कट लगे तो वो बहुत बड़ी राशि 2.5 लाख करोड़ की बनती है। उससे माइग्रेंट लेबर वर्कर, नरेगा वर्कर, किसान, अनऑर्गेनाइज सेक्टर, इन सबको एक सोशल सिक्योरिटी नेट दी जा सकती है। इसके बारे में श्रीमती सोनिया गांधी जी ने सुझाव दिया है। पीएम केयर फंड और प्रधानमंत्री नेशनल रिलीफ फंड, पीएम नेशनल रिलीफ फंड में 3800 करोड़ के करीब 2019 के आखिर तक पड़ा था। मुझे किसी आप जैसे मित्र ने बताया कि पीएम केयर में भी 5000 करोड़ रुपया के करीब है। अगर इस किटी को जोड़ लें तो ये लगभग 9000 करोड़ रुपया की किटी हो जाती है। इसका इस्तेमाल भी कोविड 19 से लड़ने में हो सकता है।
और उसका बाकायदा प्रॉपर ऑडिट और अकाउंटेबिलिटी भी हो जाएगी। ये और बड़े सुझाव हैं जो श्रीमती सोनिया गांधी जी ने दिए हैं। धन्यवाद। आदरणीय गहलोत साहब अगला सवाल लेंगे। सिद्धार्थ सवाल पूछे एनआई से। नमस्कार सर, सिद्धार्थ बोल रहा हूँ एनआई से। नमस्कार सर, मेरा सवाल, मेरे दो सवाल हैं। पहला सवाल आपसे, ये जो भीलवाड़ा मॉडल की बात कर रहे हैं, तो उसको, उसकी शुरुआत, उसका आइडिया कहाँ से आया? क्योंकि हमारी जानकारी के मुताबिक कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी इस बात पे जोर दिया था, जो है जो टेस्टिंग ज्यादा होनी चाहिए, रैंडम टेस्टिंग होनी चाहिए उसके ऊपर। तो क्या वहां से भी कोई उनका सजेशन भी उसमें शामिल था? दूसरा सवाल ये कि कांग्रेस शासित राज्यों या जो स्टेट का जीएसटी का रेवेन्यू शेयर है वो नहीं मिल रहा है, तो राजस्थान का कितना शेयर बकाया है? और अगर ये शेयर जल्दी रिलीज नहीं होता है तो क्या रिलीफ वर्क पे भी कोई असर पड़ सकता है? देखिए, राहुल गांधी जी ने तो 12 फरवरी को ही कह दिया था, आगाह किया था भारत सरकार को, अगर उस वक्त हम लोग ध्यान देते अंतर्राज्यीय फ्लाइट पर और ज्यादा चेकिंग करते और कदम उठाते, मेरे ख्याल से स्थिति दूसरी होती। और उसके बाद में राहुल गांधी जी का अभी वीसी हुई थी वर्किंग कमेटी की, तब भी उन्होंने कहा था कि इसके लिए रैंडम सैंपल लिए जाने चाहिए। राजस्थान सरकार उस काम में लगी हुई। बाद में राहुल गांधी जी का अभी वीसी हुई थी वर्किंग कमेटी की, तब भी उन्होंने कहा था कि इसके लिए रैंडम सैंपल लिए जाने चाहिए। राजस्थान सरकार उस काम में लगी हुई है, रखना चाहिए राज्यों को, जिससे कि लॉकडाउन खुलेगा भी तो क्या स्थिति बनेगी मजदूरों की, क्या बनेगी हैंड टू माउथ की, डेस्टिट्यूट की, किस प्रकार उद्योग शुरू होंगे, क्योंकि बिजली कंपनी हो चाहे वो उद्योग धंधे हो, सब जगह जो आज स्थिति बन गई उससे वापस पटरी पर लाने में बहुत टाइम लगेगा। उसके लिए बिना केंद्र की मदद के संभव नहीं हो पाएगा और तकलीफ आएंगी राज्य सरकार, ये मेरा मानना है। सर, मेरा यही सवाल है, रिलीफ वर्क पे भी क्या असर पड़ सकता है अगर जीएसटी का शेयर ये समय पे नहीं मिलता है राज्यों को, तो राजस्थान को? तो देखिए, बड़े रूप में तो रिलीफ पे फर्क पड़ता ही है। अभी जो डिजास्टर फंड है वो रिलीज हुआ राज्यों को, 600 करोड़ हुए राजस्थान को करीब हुए हैं, उससे काम चला रहे हैं, पर अल्टीमेटली अगर कहाँ तक जाएगी स्थिति कोई कह नहीं सकता। उसमें तो बिना केंद्र की बड़ी मदद के, क्योंकि रेवेन्यू खुद आनी बंद होगी राज्यों को, तो जब सड़कें सुनी पड़ी है, इंडस्ट्री बंद है, तो रेवेन्यू कहाँ से आएगी? गहलोत साहब, अगला सवाल आनंद अशोक गहलोत साहब, रमन पटेल। रमन जी आ रहा हूँ, एक मिनट। आनंद पटेल सवाल पूछना चाहते थे फ्रॉम इंडिया टुडे। यस रणदीप, माय क्वेश्चन इज फॉर यू। Basically, after the retaliatory threat from the US president, the government of India has allowed partial export of chloroquine on a case-to-case basis. So in all likelihood, the government is going to reopen the exports after the Trump's threat. How do you see this action on the part of the government? Former Congress President Shri Rahul Gandhi has articulated the India's stance in national interest in the most appropriate fashion. As a part of the entire world community, we will help all our friends. However, the first right on India's resources, as also life-saving medicines to fight corona, remains of the 130 crore Indians. Our friends can request us, but no one can threaten India. The language used by our common friend, United States of America, whose friendship we cherish both as a party and as a nation, is unwarranted and absolutely incorrect. The American president has made a request to the Indian Prime Minister. We expect Indian Prime Minister to take any such decision by keeping India first and Indians first policy when it comes to export of essential and life-saving medication, including chloroquine and hydroxychloroquine and other medication. It's a call that Prime Minister will have to take
and we sincerely hope that Prime Minister will appropriately register his protest and remarks and take any call on export of medication by keeping India and Indians first. Thank you. Thank you. Ramanji from News 24, Sapna Sawal Puchhe. अशोक गहलोत साहब, मेरा सवाल ये है कि इस लॉकडाउन के पीरियड में प्रधानमंत्री ने दो ऐसी बातें आम लोगों से करवाई जो जिसका कि उनके हिसाब से कारण ये था कि डॉक्टर या नर्सेस जो ट्रीटमेंट कर रहे हैं पेशेंट्स की, उनके प्रति एक लोगों का नजरिया सहानुभूति पूर्वक सामने आए, चाहे घंटी बजाने की बात हो, थाली बजाने की बात हो या दिया जलाने की बात हो। क्या राजस्थान में वाकई इससे कुछ फर्क पड़ा है? देखिए, उनका मैसेज देने की बात थी उनके द्वारा। जब से ये कोरोना की चैलेंज सामने आया है तो मैं समझता हूँ पूरी सोसाइटी जो है स्वतः स्फूर्त आज डॉक्टर नर्सिंग स्टाफ के साथ में खड़ी है। और ये नर्सिंग स्टाफ को, डॉक्टरों को, सबको मालूम है कि आज समाज का, सरकार का, सबका हमें सहयोग मिल रहा है और हमारे बारे में उनके ओपिनियन क्या, वो इस बात को महसूस करते हैं, इस पर कोई दोराय नहीं। प्रधानमंत्री जी ने, हो सकता है कि दुनिया के दूसरे मुल्कों में ऐसे कोई रिवाज हो, उनको अपनाने की बात की हो, कोशिश की हो, पर मेरा मानना है कि जो कई लोगों ने रिलीजियसली उसको माना भी है, कई लोग अति उत्साह के अंदर सोशल डिस्टेंसिंग खत्म करके सड़कों पर आ गए, जुलूस निकालने लगे थे, वो भी नज़ारा देखा हम लोगों ने, तो ये अलग अलग तरीके अपने हैं, मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करना चाहता। सर, अगला सवाल है आपको राजस्थान से ही, संविदा कर्मियों के संबंध में, कि उन पूरी लड़ाई में करीब 2000 लैब टेक्नीशियंस जो है संविदा पर काम करने वाले सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम कर रहे हैं, और उनके साथ पुलिस कर्मियों, स्वास्थ्य कर्मियों की भूमिका को लेकर भी आपकी क्या प्रतिक्रिया है, क्या कहना चाहते हैं? किस बारे में? प्लीज रिपीट। संविदा कर्मियों की क्या भूमिका रही, 2000 से ज्यादा लैब टेक्नीशियंस वगैरह जो है वो मिलकर के काम करते रहे हैं, तो क्या कहना चाहते हैं उनके बारे? अभी तो हमें, अभी जो सरकार में जो काम कर रहे हैं, चाहे वो संविदा कर्मी है, चाहे वो अस्थायी है, स्थायी है, मैं समझता हूँ ऐसा माहौल कभी देखा नहीं हमने कि राजस्थान में हर वर्ग, हर, मैं समझता हूँ कि चाहे ब्यूरोक्रेसी में काम कर रहे हों, चाहे पॉलिटिकल लोग हों, सब लोग लगे हुए अपने हिसाब से और अच्छा काम कर रहे हैं। इसका मुकाबला सब मिलकर ही कर रहे हैं तभी विजय प्राप्त होगी। चैलेंज बड़ा चैलेंज है ये, और पब्लिक को खुद को आगे आना पड़ेगा सहयोग करने के लिए, सैक्रिफाइस करेंगी पब्लिक तो ही जाके कंट्रोल हो पाएगा। जी सर, हमारे पास अगला सवाल है, इनफैक्ट दो सवाल है, न्यूज नेटवर्क 18 से अमिताभ सिन्हा जी हैं और पल्लवी घोष हैं। बारी बारी से आप अपने सवाल पूछें। अमिताभ जी अनम्यूट करें, आपकी आपकी आवाज नहीं आ रही है, अनम्यूट करें माइक, आपकी आवाज नहीं आ रही। मेरे ख्याल से दिक्कत आ रही है उनको कुछ। पल्लवी, यू गो अहेड, सवाल पूछो। अब मैं भी सवाल पूछना चाह रहा हूँ। अब ओके है, आवाज आ रही है मेरी? जी जी, मेरी पूछे, मेरी आवाज आ रही है जी? अमिताभ जी पूछे। हाँ गहलोत साहब, आपका एक भीलवाड़ा मॉडल हम लोगों ने देखा, मुझे लगता है ये कई राज्य सरकारें फॉलो कर रही हैं। आपने बहुत बढ़िया से कोरोना से लड़ाई लड़ी है, इसके लिए आपका अभिनंदन है। लेकिन अब जब लॉकडाउन खुलने वाला है 14 तारीख को, अगर उसकी आखिरी 21 दिन की बात करें, तो क्या आपकी सरकार ने क्या सोचा है? क्या आप लोग हॉटस्पॉट करके लिमिटेड खोलना चाहते हैं? और दूसरा सवाल, क्या आपको लगता है कि जमात के जो कार्यक्रम से निकले लोग, उसके चलते स्थितियां ऐसी बिगड़ गई कि अब इसे आगे नहीं बढ़ाया जा सकता? मेरे ये दो सवाल। देखिए, अगर लॉकडाउन खुलेगा, अभी एक साथ नहीं खुलने वाला है, मैंने आपको कहा करीब 40 जगह हमने कर्फ्यू लगा रखे हैं, तो वहां तो खुलेगा नहीं एक साथ में, चाहे भीड़ा हो चाहे कोई जगह हो, क्योंकि हमें इसको फेज वाइज खोलना पड़ेगा। ये निर्णय करने की घड़ी आने वाली अभी आई नहीं है, इसलिए आप निश्चिंत रहे कि जो फैसले होंगे वो सोच समझ के होंगे। पल्लवी, अपना सवाल पूछे। पल्लवी गो अहेड, पल्लवी कैन यू हियर अस? या कैन यू हियर मी? या माय क्वेश्चन, मेरे गहलोत,
मेरा सवाल अब ये लॉकडाउन से ही जुड़ा हुआ है. सवाल ये है कि कुछ स्टेट्स हैं जैसे केरला है जिन्होंने कहा है कि जैसे हम लोग मोबाइल शॉप खुले रखेंगे वीक में एक बार या चाहे मोटर शॉप खुले रखेंगे, लॉकडाउन अगर एक्सटेंड होता है क्या आप भी ऐसा कुछ सोच रहे हैं कि आइसोलेट करे द हॉटस्पॉट एरियाज को, बट व्हेन इट कम्स टू यू नो जो माइग्रेंट वर्कर्स के लिए हो या छोटे ट्रेडर्स के लिए हो ऐसे अपॉर्चुनिटीज दिया जाएगा ताकि वो भी कमा सके, एंड इट कैन बी अ न्यू रिस्ट्रिक्शंस और लिमिटेड और स्टैगर्ड ओपनिंग ऑफ लॉकडाउन, कुछ कुछ ऐसे दुकानें खुली रहेंगी या सर्विसेज को अप्लाई की जाएगी. मैडम मैंने अभी पहले कहा आपको कि हमने एक टीम बना रखी है एसीएस होम की अध्यक्षता में, वो इस काम को देख रही है कि किस प्रकार से किस फेज में खोले हैं और एसेंशियल कम्युनिटीज को पहले खोले. पीडीएस सिस्टम तो अभी भी चल रहा है, पीडीएस सिस्टम से अभी भी काम कर रहे हैं गाँव के अंदर भी, उसी से राशन सप्लाई हो रहा है और बाकी जो शॉप है उसको हमने अलाउ कर रखा है. इसलिए ये देखने वाली बात है कि हम किस प्रकार फेज में खोलेंगे, पर हम चाहेंगे कि स्मूथली खुले जिससे कि आज तक लॉकडाउन हुआ रहा है उसका इम्पैक्ट बना रहे और आगे हम सोशल डिस्टेंसिंग कैसे मेंटेन कर सकें. डिपेंड पूरा करेगा कि क्या फीडबैक आता है राजस्थान भर से, तो कमेटी रिपोर्ट आने के बाद हम कह पाएंगे. सर अगला सवाल है टाइम्स ग्रुप से सामिया है. सामिया गो अहेड अनम्यूट एंड आस्क. सर जहाँ पे भिलवाड़ा का मॉडल जो है वो देश भर में कॉपी करने की कोशिश की जा रही है, बहुत सारे स्टेट कॉपी कर रहे हैं, एक सक्सेसफुल मॉडल उसको माना जा रहा है, वहीं कहीं रामगंज एरिया से 36 केसेस जो है रिपोर्ट हुए हैं. क्या स्टेटस है सर वहां का रामगंज का और कैसे कंटेनमेंट का काम राजस्थान सरकार वहां पे कर रही है? वही जो हमने कहा रूटलेस कंटेनमेंट इज अ की टू प्रिवेंट द स्प्रेड ऑफ कोविड-19 इन एनी सिटी. तो भीलवाड़ा जो मॉडल है वही काम लिया जा रहा है जयपुर के अंदर रामगंज में. कल ही हमने एक सीनियर ब्यूरोक्रेट को लगाया, इंचार्ज बनाया अलग से, और हम पूरी मॉनिटरिंग कर रहे हैं कि हम चाहेंगे कि जयपुर में इतने कैसे आना और जिस रूप में आए तो हमने पूरी मॉनिटरिंग कर रहे हैं और मैं समझता हूँ कि कोई कमी नहीं रखे उसके लिए. ये हमारे लिए टॉप प्रायोरिटी अभी. अच्छा ठीक है. अब्दुल बारी मसूद है मेरा नाम, कलम अखबार बंगाली कोलकाता से. मैं मुख्यमंत्री जी से सवाल करना चाह रहा हूँ. बोले बोले. हाँ मुख्यमंत्री जी. हेलो सर. हेलो सर. समय लगा रहे हैं. हाँ आपका जो है भिलवाड़ा मॉडल की बहुत तारीफ हो रही है जिस तरह से आपने राजस्थान में कंटेनमेंट किया है. आप कह रहे हैं कि ये जो अवधि है 21 डेज की बहुत लंबी हो रही है और इधर जो है आपके तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि ये अवधि में इजाफा किया जाए, इसके बारे में क्या कहेंगे? मेरा और दूसरा सवाल ये है कि भरतपुर के एक हॉस्पिटल से एक सवाल आप पूछ लीजिए बाद में पूछिए. भरतपुर में एक महिला जो गर्भवती महिला थी उसको डिलीवरी के लिए वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल ने वहाँ जयपुर भेजा, उसके बारे में क्या कहेंगे आप? दो सवाल. ये आप जो खबरें दे रहे हैं वो उसमें हमने रिपोर्ट मंगाई है कलेक्टर से और उसमें कलेक्टर ने स्पष्ट रिपोर्ट टीम भेजी थी अस्पताल के अंदर और वहाँ कोई ऐसी शिकायत नहीं मिली जो की मीडिया में आ रहा था. जी लोग अभी भी सप्लीमेंट्री पूछना चाह रहे हैं, पल्लवी भी पूछना चाह रहे हैं, अमिताभ जी पूछना चाह रहे हैं, जल्दी लेकर आप मुख्यमंत्री जी की अगली बैठक है तो मैं एक सवाल करते हुए और धन्यवाद बहुत शुक्रिया. धन्यवाद. अच्छा लगा टाइम स्पेयर करने के लिए. थैंक यू सर. धन्यवाद आप सभी का. स्टे सेफ, सुरक्षित रहें. थैंक यू.